हेलो एंड वेलकम टू 18th एपिसोड ऑफ लो बैक पेन सीरीज। आई एम डॉक्टर वरुण वासेल और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे रिपेयर ऑफ डिस्क बल्ज और डिस्क हर्निएशन। जी हाँ, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आपका सबसे इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन होता है मेरी हर फोन कंसल्टेशन में और आपके हर कमेंट में ये होता है कि हम डिस्क को अंदर कैसे करें, ये रिपेयर कैसे होगी। क्योंकि मैंने अभी तक जितने वीडियोस थे उसमें आपको बताया कि डैमेज कैसे होती है, कौन कौन सी स्टेजेस होती हैं डिस्क प्रोलैप्स की और कैसे कैसे ये अंदर जा सकती हैं, कौन कौन सी इसकी एक्सेस होती हैं। पर इस वीडियो में आपके क्वेश्चन का आंसर होगा कि आप हमेशा मुझसे पूछते हैं क्या जो डिस्क बाहर निकली है वो अंदर भी जाएगी, या अगर वो अंदर नहीं जाएगी तो ये कैसे ठीक किया जा सकता है। तो इसका सबसे जरूरी है वीडियो है आपके लिए, तो इसको ध्यान से देखिए क्योंकि इसमें मैं आपको ऐसे 3 स्टेप्स बताऊंगा जिसमें नेचुरली बॉडी इसको रिपेयर करती है खुद से, बिना किसी चीज के। ना इसमें सर्जरी की जरूरत है ना किसी इंजेक्शन की। और हाँ, एक्सरसाइज थोड़ा सा हेल्प करती है क्योंकि पर्टिकुलर पोजीशन बनानी पड़ती है उस फ्लूइड को अंदर करने के लिए। तो ये वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए। तो अब बात करते हैं डिस्क रिपेयर के 3 ऐसे स्टेप्स की जो बॉडी नेचुरली एक्ट करती है जब हमारी डिस्क बाहर आती है, तो जिसमें हम बोलते हैं कि कैसे उसको अंदर जाएगी। तो ऐसे 3 प्रोसेस कौन से होते हैं? सबसे पहला होता है हमारा इम्यून सिस्टम। ये हर जगह हमारा बॉडी, जब भी कोई भी मुश्किल आती है हमारी बॉडी पे, तो सबसे पहले हमारा इम्यून सिस्टम एक्ट करता है। उसी तरह इम्यून सिस्टम हमारा जो डिस्क प्रोलैप्स हुआ है, मान लीजिए मैंने आपको बताया डिस्क प्रोलैप्स है, मैं अब डिटेल में नहीं जाऊंगा कि ये डैमेज कैसे होता है क्योंकि मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कि न्यूक्लियस होता है और ये एनुलर फाइब्रस होते हैं और एनुलर टीयर कैसे होता है। उसके लिए मैंने एक स्टेजेस ऑफ डिस्क प्रोलैप्स मैंने एक बनाया हुआ वीडियो, वो जाके आप डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं। मैं इसके वीडियो के लास्ट में भी एंड स्क्रीन में वो उसका छोटा सा थंबनेल लगाऊंगा कि स्टेजेस ऑफ डिस्क प्रोलैप्स, वो जाके जरूर देखिए क्योंकि उसके बाद ही आपको ये चीजें ज्यादा क्लियर होंगी। क्योंकि जब डैमेज का पता लगेगा तभी पता लगेगा कि हीलिंग कैसे होती है। तो ये रिपेयर का फर्स्ट पार्ट इम्यून सिस्टम कैसे एक्ट करेगा बॉडी पे। अब मान लीजिए जब हमारा डिस्क बाहर आता है, ये हमारा एक्सियल व्यू है, यानी कि मैंने डिस्क को ऐसे काट के ऊपर से दिखाया है, और ये हमारा साइड व्यू है, यहाँ पे हमारा स्टमक है और यहाँ पे हमारी बैक है। ये हमारा स्पाइनस प्रोसेस आ गया, तो ये हमारी बैक है। तो ये हमारा डिस्क आ गई। इस तरह से अगर हम देखें जाए तो इस तरह से हम खड़े हैं, तो ये बैक वाला पोर्शन है। तो डिस्क ऐसे निकली हुई है। अब जब भी हमारी डिस्क ये न्यूक्लियस को छोड़ के ये एनुलर टीयर को पार करके इस तरह से एनुलर टीयर होते होते डिस्क बाहर आती है, तो एक इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्स होता है, इन्फ्लामेटरी प्रोटीन्स आ जाते हैं उसको एक्ट करने के लिए। तो बॉडी क्या करती है, जैसे जैसे वो इन्फ्लामेशन आती है, तो जब हमारा इम्यून सिस्टम आता है तो वो इन्फ्लामेटरी प्रोटीन्स को कम कर देता है ऑटोमेटिकली। क्योंकि थोड़ी देर बाद जो स्वेलिंग कम होती है या हमें जो पेन कम होने का एहसास होता है वो इसी की वजह से होता है, क्योंकि हमारा इम्यून सिस्टम पहचान लेता है। वो क्या करता है, जब डिस्क बाहर आती है तो उसको लगता है कि कोई फॉरेन मटेरियल जो आ रहा है वो आके नर्व को प्रेस कर रहा है। तो इसीलिए हमारा इम्यून सिस्टम वहाँ उस फॉरेन पार्टिकल को खत्म करने के लिए, उसके प्रोटीन्स, इन्फ्लामेटरी प्रोटीन्स को कम करने के लिए वहाँ पे एक्ट करना शुरू कर देता है। तो फर्स्ट पॉइंट होता है हमारा इम्यून सिस्टम। सेकेंड आता है हमारा एब्जॉर्प्शन ऑफ फ्लूइड और श्रिंकेज। ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट इसलिए है क्योंकि जब हमारा डिस्क बाहर आता है, क्योंकि ये आपको इससे अपना आंसर मिलेगा कि क्यों हमारा जो डिस्क है वो अंदर जाएगा कि नहीं जाएगा। वैसे तो स्टेजेस में मैंने आपको बताया था कौन कौन सी स्टेजेस होती हैं, पर इसमें देखिए हमारा आपको आंसर मिलने वाला है कि कैसे वो डिस्क का फ्लूइड जो है वो अंदर जाएगा कि नहीं जाएगा। अब ये मान लीजिए मैंने आपको बताया कि कैसे फ्लूइड और श्रिंकेज होगी। अब ये हमारा एक्सट्रूडेड पार्ट, सेकंड स्टेज जिसमें मैंने आपको बताया था एक्सट्रूजन होती है, फर्स्ट होती है प्रोट्रूजन। तो जब एक्सट्रूजन होती है वो हमारा जो बल्ज नहीं होता वो हर्निएशन होता है, वो इन एनुलर रिंग्स को तोड़ के बाहर आ जाता है इस तरह से। तो इसी तरह से मैंने इसमें आपको एक्सट्रूजन दिखाई हुई है, और वो ब्लैक पोर्शन आपको इसलिए शो किया हुआ है कि ये जो एक्सट्रूडेड पार्ट हमारा जो पूरी न्यूक्लियस से निकल के हमारी डिस्क से जो अलग हो जाता है, बाहर चला जाता है, वो एक्सट्रूडेड पार्ट एक पोर्शन में लटकता रहता है इस तरह से। अब ये जो एक्सट्रूडेड पार्ट होता है ये अपने ही आप जो वाटर, उसका ये मान लीजिए वाटर था और वाटर बाहर आया इस तरह से वहां पे लटक गया। अब जितना ये पार्ट है जो सर्कुलेशन से बाहर चला गया, उसको अब जब मिलते नहीं न्यूट्रिएंट्स तो वो सर्कुलेशन में ही रहता है, और थोड़ी देर के बाद उसका जो वाटर है वो एब्जॉर्ब हो जाता है और वो श्रिंकेज यानी कि एक सूखे पत्ते की तरह एक मटेरियल लटकता रहता है। अब बात आती है कि एमआरआई में हम कब जान सकेंगे कि ये एक्यूट है कि ये क्रॉनिक है। इसके लिए मैं एक और वीडियो अलग से बनाऊंगा क्योंकि ये भी बहुत बड़ा टॉपिक आ जाएगा। तो ये जो पार्ट है ये एक श्रिंकेज पार्ट वहां पे लटकता रहता है
इसका कोई भी सिग्निफिकेंस इसलिए नहीं होता क्योंकि इसमें वाटर नहीं है। जब इसमें वाटर है तब तक इसमें स्ट्रेंथ है। जब इसका वाटर सूख गया, एब्जॉर्ब कर लिया बॉडी ने, तो उसके बाद यहाँ पे एक ये पेपरी मटेरियल लटकता रहेगा, तो हमेशा ये आपकी एमआरआई में शो होता रहेगा। अब कई लोगों को लगता है कि हमें कैसे पता लगेगा कि हमारी डिस्क अंदर चली गई है या नहीं गई है। तो आपको इससे कोई मतलब नहीं है कि आपकी डिस्क अंदर गई है या नहीं गई है। फर्क सिर्फ तब पड़ता है कि आपकी जो एक्सट्रूडेड पार्ट है, अगर इसमें स्ट्रेंथ है तो क्या ये आपकी नर्व को टच कर रहा है, क्योंकि यहीं पे हमारी पड़ी है स्पाइनल कैनाल। अगर ये स्पाइनल कैनाल को नैरो कर रहा है और नर्व को टच कर रहा है, फिर आपके सिग्निफिकेंस का है। और अगर आपको सिर्फ यही देखना है कि ये मेरा एक्सट्रूडेड मटेरियल अंदर कब जाएगा, अंदर से कब जाएगा, इसके लिए कभी वेट ना करें, क्योंकि ये चीज पॉसिबल कम होती है। सिर्फ वो पार्ट लटकता रहेगा और वो थ्रू आउट लाइफ लटकता रहेगा। आप जब भी एमआरआई करवाओगे ये आपको इसी तरह से शो करेगा कि ये अगर एक्सट्रूजन होगा। पर आप तो ठीक हो चुके हो क्योंकि आपको कोई सिम्टम नहीं है, और सिम्टम इसलिए नहीं है क्योंकि ये एक्सट्रूडेड पार्ट अब इतना वीक हो चुका है, इतना श्रिंक हो चुका है कि उसमें स्ट्रेंथ नहीं है नर्व को प्रेस करने की। नर्व में इतनी स्ट्रेंथ होती है, उसकी खुद की जगह बनाइए, तो कैनाल ओपनिंग करने वाली एक्सरसाइज कीजिए, ना कि उसको कैनाल को नैरो करने वाली। तो ये आपका आंसर था कि पार्ट अंदर जाता है कि नहीं जाता। तो हमेशा ये जो एक्सट्रूडेड पार्ट है यहाँ लटकता रहता है, पर वाटर एब्जॉर्ब हो चुका होता है, पर वो जो पेपरी मटेरियल है वो लटकता रहता है, उसका कोई सिग्निफिकेंस नहीं रहता अनलेस एंड अनटिल वो हमारा स्टेनोसिस ना करे। थर्ड पार्ट आता है रिवर्स मूवमेंट ऑफ फ्लूइड। अब बॉडी का एक खुद का मैकेनिज्म है। अगर तो ये डिस्क जो है आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये वाली जो न्यूक्लियस है, ये अगर तो इस एनुलर रिंग्स के अंदर अंदर है, यानी कि सिर्फ प्रोट्रूजन है, स्टेज 1 है, या सिर्फ एनुलर टीयर है, तो उसमें क्या होगा, हम जब भी एक्सटेंशन एक्सरसाइज करते हैं, जब मैंने आपको बताया था कि सिर्फ एक्यूट कंडीशन के ऐसे 5 सिम्टम होते हैं कि जब हमें पता लगता है कि हमारा जो डिस्क है वो अभी भी एक्यूट सिम्टम्स दे रहा है। उसके 5 सिम्टम्स का वीडियो भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसको जाके जरूर देख लीजिए, जिसमें आपको खुद पता लग जाएगा कि हमारी जो डिस्क है वो एक्यूट है कि क्रॉनिक, यानी कि अभी फ्रेश डिस्क निकली हुई है या अभी वो क्रॉनिक मतलब ओल्ड है। क्योंकि एक्यूट डिस्क जब हमारी निकलती है तभी हम इसको जान सकेंगे कि हमारा जो मूवमेंट ऑफ फ्लूइड है वो वापस होता है कि नहीं। अब प्रोट्रूजन में क्या होता है, जब ये हमारा वाटर फ्लूइड मूव कर रहा है बाहर की तरफ, तो जब हम एक्सटेंशन लेके आते हैं तो जो न्यूक्लियस है वो वापस उसको सक कर लेता है। अगर तो रिंग्स हमारे डैमेज नहीं हुए यहाँ की, यानी कि ये सिर्फ बल्ज में है, यानी कि पूरा उसने तोड़ के उस फ्लूइड को बाहर नहीं लिखा है, एक्सट्रूजन नहीं हुआ, तो तब तक क्या करते हैं, जब हम एक पोजीशन में एक्सटेंशन पोजीशन, जिसको आप सब मैकेंजी की नाम से भी जानते हैं कि मैकेंजी एक्सरसाइज हम करते हैं, तो मैकेंजी में क्या होता है, जब हम एक्सटेंशन लेके आते हैं तो वाटर को वापस न्यूक्लियस स्टोर कर लेता है, पर वो तब स्टोर करेगा जब प्रोट्रूजन होगा। तो पर इसका मतलब ये नहीं है कि एक्सट्रूजन वाले ठीक नहीं होते। आपको लगेगा कि प्रोट्रूजन वाला अंदर चला जाएगा तो एक्सट्रूजन वाला क्या लटकता रहेगा, मतलब हम कभी ठीक नहीं हो सकते, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। एक्सट्रूजन वाला पेशेंट भी ठीक होता है, पर ये जो चीज होती है, अगर आप सोचते हो कि ये वापस चली जाएगी, तो ये वापस नहीं जाती, पर वहां पे लटकती रहती है, पर सूखे पत्ते की तरह रहती है। आपको कोई भी दिक्कत नहीं कर देगी अगर आप अच्छे से एक्सरसाइज करोगे और कैनाल को ओपन करके रखोगे। फिर आपके लिए कोई मैटर नहीं करता कि डिस्क अंदर है कि बाहर है, क्योंकि ऐसे बहुत सारे पेशेंट्स हमने देखे, हमने कितनी रिपोर्ट्स हम देख चुके हैं एमआरआई की, जिनका ये चीज जो है इतनी ज्यादा बाहर होती है पर उनको कोई सिम्टम ही नहीं आ रहे। इसकी वजह से तो आपको लेग पेन भी होना चाहिए, कैनाल भी नैरो होनी चाहिए, पर उनको कोई सिम्टम ही नहीं है। और ऐसे कितने सारे लोग हैं जिनका हम एमआरआई करवाएं और उनको भी डिस्क बल जाएगा, पर उनको सिम्टम इसलिए नहीं है क्योंकि उनकी नर्व को टच नहीं कर रहा वो, और उनकी कैनाल नैरो नहीं है। तो ये बात बहुत ज्यादा समझने वाली है। थर्ड पॉइंट, रिवर्स हमारा जो प्रोट्रूजन है वो तभी न्यूक्लियस के अंदर आएगा जब तक वो उसको बल्ज में है। अगर हर्निएशन हो गया, एक्सट्रूजन हो गया, तो वो वापस नहीं आएगा, बस वहां पे लटकता रहेगा अनलेस एंड अनटिल वो श्रिंकेज ना कर दे। तो ये 2 पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। ये तो भगवान ने ऑलरेडी हमारे पास एक इतना अच्छा सिस्टम बनाया हुआ है कि जब भी डिस्क निकलेगी आपको इतनी पेन हो जाएगी, इतनी स्टिफनेस हो जाएगी कि आप उस पार्ट को मूव ना करने पाओ, क्योंकि अगर हम उस पर मूव करेंगे तो वो और बाहर आएगी। तो इसलिए हमें फोर्सफुल रेस्ट करवाया जाता है उन प्रोटीन्स, उन इन्फ्लामेशन की वजह से, क्योंकि जब इन्फ्लामेशन होगी तो बॉडी मूवमेंट में नहीं आएगी, तो और इंजरी होने से बच जाएगी। तो ये बॉडी का रिस्पॉन्स बहुत अच्छा है, और पेन हमारा एक इंडिकेशन होती है, एक सिग्नल होता है कि अभी हमें वहां पे रुक जाना चाहिए। तो ये थे 3 हमारे पॉइंट्स जो कि बहुत जरूरी पॉइंट्स हैं हमारी खुद से
डिस्क को हील करने के लिए। अब देखिए स्कार टिश्यू कैसे बनता है, इसका हीलिंग प्रोसेस कैसे होता है हमारी डिस्क का। जब ये इस तरह से न्यूक्लियस जो है, ये जो वाटर है, ये बाहर निकलना शुरू कर देता है, तो यहाँ पे क्या होता है, एक स्कार टिश्यू बनाना शुरू कर देती है बॉडी, उसको रिपेयर करने के लिए, एक फाइब्रस टिश्यू। अब आप खुद सोचिए, जो इलास्टिक स्ट्रक्चर में जब इन इलास्टिक स्कार टिश्यू बनना शुरू हो जाएगा तो वो हमेशा पेन करता रहेगा जब तक उसको मूवमेंट नहीं करवाया जाएगा या जब तक उसकी इलास्टिसिटी मेंटेन नहीं की जाएगी। यही कारण होता है कि जो हमारे डिस्क बल्ज वाले या हर्निएशन वाले पेशेंट होते हैं उनको पेन एक बना रहता है, क्योंकि वो इमीडिएटली मोबिलिटी अटेन नहीं कर पाते। अब इमीडिएटली मोबिलिटी को भी गलत तरीके से मत ले लेना कि क्योंकि आप कहोगे कि आप कह रहे हो एक तरफ इमीडिएट मोबिलिटी एक तरफ रेस्ट करवाना। जब एक्यूट सिम्टम डिस्क के खत्म हो जाते हैं तो हमें जल्दी से जल्दी बॉडी को मोबाइल करना पड़ता है, क्योंकि कई मैंने ऐसे केस सुने हैं कि किसी ने उसको कह दिया कि 1 महीने तक बेड रेस्ट करते रहो तो ठीक हो जाएगा। ऐसा नहीं होगा, क्योंकि जब स्कार टिश्यू बन जाएगा यहाँ पे, क्योंकि जब भी हमारा ये पोर्शन बाहर निकल आता है तो यहाँ पे बॉडी एक हीलिंग लेयर बना देती है ताकि जो श्रिंकेज वाला पार्ट है वो बाहर रह जाए और जो अंदर जो अटेंड है, जो हमारा बचा हुआ पार्ट है, वो हमेशा हीलिंग में लगा रहे। तो जब स्कार टिश्यू बन जाएगा, इनइलास्टिक स्ट्रक्चर आ जाएगा, तो उसको उतनी जल्दी मोबाइल करना जरूरी होता है। तो इसी के लिए तो हम एक्सरसाइज आपको प्रेस्क्राइब करते हैं। अब वो कौन सी एक्सरसाइज है, ये पेशेंट टू पेशेंट बहुत वेरी करता है। इवन के सिंगल पेशेंट, सेम पेशेंट में भी कई बार, एक बार जब डिस्क प्रोलैप्स हुआ तो और एक्सरसाइज होती है, अगर दूसरी बार हुआ तो सिम्टम्स के हेल्प से और एक्सरसाइज होती है। तो ये हमेशा देखना होता है कि सिम्टम कैसे आपके एक्ट कर रहे हैं। कभी भी एमआरआई रिपोर्ट पे कंप्लीटली रिलाई नहीं करना होता, क्योंकि एमआरआई रिपोर्ट बनाने वाले ने भी नीचे लिखा होता है टू प्लीज कोरिलेट क्लिनिकली। अब तो कोरिलेट क्लिनिकली का मतलब होता है कि पेशेंट के सिम्टम देखिए। कि एक और आपको अच्छी बात बताता हूँ, अब मान लीजिए आपने एमआरआई रिपोर्ट आपने बनवाई है, आपने एमआरआई करवाई है। अब जब वो आपकी पोजीशन थी जब आपको एक्यूट प्रॉब्लम आई थी, उस टाइम आपकी वो एमआरआई आई है। अब यही एमआरआई अगर हम 3-4 महीने बाद या 5 महीने बाद भी देखेंगे तो एमआरआई रिपोर्ट तो वैसी की वैसी रहेगी, ये भी वैसे ही दिखाएगा, क्योंकि ये श्रिंकेज तो उसने दिखानी है, पर उसमें कोई भी ये नहीं लिखेगा कि ये एक्यूट डिस्क निकली है, यानी कि फ्रेश डिस्क निकली है, या ये कोई पुराना डिस्क प्रोलैप्स है, कोई नहीं लिखेगा। तो ये हमें सिर्फ सिम्टम्स के बेस पे जाना जा सकता है। तो इसीलिए पेशेंट के सिम्टम बहुत जरूरी होते हैं एमआरआई रिपोर्ट के साथ साथ। तो यही था हमारा आज का वीडियो। ये वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। और अगर आप अपनी कोई भी क्वेरी या कुछ भी आप मुझसे पर्सनली अपने रिलेटेड पूछना चाहते हैं, अपनी एमआरआई रिपोर्ट सेंड करना चाहते हैं, तो वो नीचे लिखे नंबर पे सेंड कर सकते हैं। इस पे हमारी 1-to-1 कंसल्टेशन होगी, मेरे से बात करके हमारी रिपोर्ट देख के मैं आपको एक्सरसाइज प्रिस्क्राइब करूंगा, पर इसकी एक छोटी सी फीस होती है, वो पे करके आप अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं और मेरे से एक 1-to-1 बात कर सकते हैं। और इसी तरह के हेल्दी वीडियोस पाने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि एक भी वीडियो आपका मिस ना हो सके। हैव ए नाइस डे, टेक केयर ऑफ योरसेल्फ। अब सारे वीडियो के बाद एक सबसे इंपॉर्टेंट बात कि हर प्रोट्रूजन एक्सटेंशन से ठीक नहीं होता और हर एक्सट्रूजन ऐसा नहीं है कि वो ठीक नहीं हो सकता। तो ये बात बहुत जरूरी है, क्योंकि हमने अब देखना होता है कि एक्यूट सिम्टम और उसके क्रॉनिक सिम्टम क्या क्या है। वो उसी पे हमारा नेक्स्ट वीडियो होगा, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि कब हमें फ्लेक्शन एक्सरसाइज करनी चाहिए और कब एक्सटेंशन एक्सरसाइज करनी चाहिए। फिर भी ये चीज पेशेंट टू पेशेंट वेरी करती है, तो उसके लिए आपको सारे वीडियोस ध्यान से देखने पड़ेंगे।